अम्मा, आपको मालूम स्वादिष्ट भिंडी अच्छे अच्छे सुरमा नहीं बना पाते, पर आज मैं आपको स्वाद में जबरदस्त भिंडी बनाना सिखाता। जो भी इसको खाता वो बस आपका ही गुण गाता। अम्मा, वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना जी। इस रेसिपी के लिए सबसे पहले एक प्याज को लेना, फिर इसमें 4 से 5 लहसुन की कलियां डालकर बारीक पेस्ट बना लेना। अम्मा, आपको मसालों में 1/4 चम्मच हल्दी, 2 चम्मच धनिया पाउडर, अपनी जीबी के हिसाब से नमक, 1 चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच सौंफ और 1 चम्मच कुटी हुई काली मिर्च लेकर एक पेस्ट तैयार करना। अम्मा, अब गरम तेल में प्याज और लहसुन वाले पेस्ट को भून लेना और फिर इसमें मसालों वाले पेस्ट को डाल देना। मसालों को थोड़ी देर तक पकाना। अब आपको क्या करना जी, बस भिंडी के बीच में से चीरा लगाकर इस मसाले को अच्छे से भर देना और सबसे लास्ट में इन भिंडियों को मसालों के साथ तेल में फ्राई कर लेना। आपका भिंडी तैयार।